दोस्तों ये आपके सामने केकड़े जैसे ट्रैक्टर देख सकते हैं। ये है स्वराज का कोड, ये देख सकते हैं। इसकी हाइट देखिए कैसी है और ये पेट्रोल पे चलने वाला है। इसका इंजन जो है ये होंडा का है, पेट्रोल पे चलने वाला इंडिया का पहला ट्रैक्टर आपने आज देखा होगा, आपके सामने है। उसके साथ साथ यहाँ पे इसका जो स्टीयरिंग होता है, स्टीयरिंग नहीं सीधा बाइक जैसा यहाँ पे हैंडल दिया गया है। यहाँ पे स्पीडोमीटर है, पीछे से आप देख सकते हैं। इसमें जो है आप रोटर चला सकते हैं, अलग अलग चीज़ें इंप्लीमेंट यहाँ पे लगा सकते हैं। ये जैसे एक रोटर यहाँ पे लगा हुआ है। इसमें दो मॉडल, एक हाइट वाला एक छोटा है। दोस्तों इसकी कीमत है 2,20,000। ये केकड़े जैसे दिखता है और इसमें 2,10,000 ना, 2,10,000 और ये है 2,20,000। ये देखिए पीछे रोटर के साथ मिलता है। तो ये है दोनों कोड। इसके बारे में क्या डिटेल वीडियो चाहिए क्या, जरूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों ये आपके सामने केकड़े